तो उस लड़की
खातून ने कहा कि या वली अल्लाह, दरअसल बात यह है कि जिस कब्र में मैं और मेरे साथ चार पांच लोग जो कब्रें वहां पर थी, हम लोग तमाम के तमाम अजाब में मुब्तला थे। तो वहां से हुआ ये कि एक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम और आशिक वहां से उसमें दुरूद शरीफ पढ़ते हुए गया था, तो वो दुरूद की बरकत से अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हम पर और तमाम कब्र वालों पर से अजाब उठा लिया। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
یہ حدیث پاک ہے. آپ فرماتے ہیں کہ بروز قیامت, قیامت کو بھی ہم سب کا ایمان ہے قیامت پر, بعض لوگ آج ایسے بھی مسلمان ہو چکے ہیں اگر اسے کہے وہ اپنے میں دیکھا جائے گا ماذا اللہ سبحانہ ماذا اللہ, یعنی اتنا بھی یقین نہیں ہے کہ قیامت ہوگی یا نہ ہوگی. اور نہ فرماتے ہیں جو بندے کو تھوڑا سا بھی شک ہو کہ قیامت ہوگی یا نہیں ہوگی وہ بندہ دائر اسلام سے خارج ہے, کیونکہ بنیادی اسلامی عقیدہ ہے کہ قیامت اللہ عزوجل قائم کرے گا, تمام کا حساب و کتاب ہوگا. ہے یا نہیں؟ تو اب حضور پاک فرماتے ہیں کہ جب قیامت کا دن ہوگا, جب تمام ایک ایک شخص کا اللہ عزوجل حساب لے گا, ایک ایک شخص کا, کتنے, ایسا نہیں ہے کہ گروپ میں چلے گئے تم بچ گئے تمہارے نکل گئے, نہیں بلکہ میرا حساب الگ سے ہوگا, ہر ہر شخص کا اللہ عزوجل حساب لے گا. اور حضور پاک فرماتے ہیں چار, اور بعض روایتوں میں پانچ سوال بھی کیے گئے ہیں, حضور فرماتے ہیں کہ چار یا پانچ سوال اللہ عزوجل ہر بندے سے پوچھے گا, اللہ عزوجل ہر بندے سے پوچھے گا, جب تک وہ جواب نہ دے وہ اس جگہ سے نہیں ہٹ سکے گا. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ قیامت کی جو زمین, قیامت کا جو منظر, ایسا نہیں ہے کہ ہم خانوں میں جیسے بیٹھے ہوئے ہیں آرام سے جو ہے لائٹنگ میں بیٹھے ہوئے ہیں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا رہی, ایسا نہیں, بلکہ قیامت کا منظر اور قیامت کا یہ واقعہ ہوگا. حضور پاک کی حدیثوں میں حضور نے فرمایا کہ اس دن قیامت کے دن سورج جو ہے نا 70 میل قریب ہو جائے گا, بعض روایتوں میں 70 ہاتھ بھی کہا گیا, یعنی جو سورج اتنے کروڑوں میل دور ہے وہ اپنے بالکل سرکل اکثر کے اوپر سے ہوگا. اور حضور پاک فرماتے ہیں یہ زمین جو آج مٹی کی ہے وہ مٹی سے بدل کر تانبے کی کر دی جائے گی, یعنی لوہے تانبے کی کر دی جائے گی, تو سورج اتنی نیچے ہوگا اور تانبے کی طرح زمین ہوگی, تو وہ کیسی گرمی ہوگی آپ ذرا احساس کیجئے کہ اب بھوکا رات چل رہا ہے تو صرف 40-50 degrees ہے, سورج کہیں میلوں دور ہے, اور مٹی کیا ہے, زمین جو ہے مٹی کی ہے, تو ہم اس پر قدم رکھ سکتے ہیں؟ ذرا آپ سوچیں, ذرا غور کیجئے کہ ہم قدم رکھ سکتے ہیں. تو بروز قیامت تمام مخلوق کے سامنے اللہ عز و جل جب ہم سے پوچھے گا, وہ چار سوال پوچھے گا, جب تک ہم اس کا جواب نہ دے تو وہ بندہ وہاں سے ہٹ نہیں سکے گا. وہ چار سوال, سب سے پہلا سوال اللہ اپنے بندے سے پوچھے گا کہ اے میرے بندے, تجھے میں نے عمر دی, تو نے عمر کیسے گزاری؟ سب سے پہلا سوال ہوگا عمر کیسے گزاری. تو ہم اب دیکھیں, میں اس کا انشاءاللہ سے ہمارے زندگیوں میں اس کا اثر ہم دیکھیں گے کہ ہم عمر کس طرح گزار رہے ہیں. دوسرا سوال اللہ پوچھے گا, اے میرے بندے میں نے تجھے جوانی دی, اگر وہ جوان لڑکا تھا بوڑھا ہونے کے بعد اس کا انتقال ہوا یا جوانی میں انتقال ہوا یا کسی بھی حال درحال چھوٹے بچوں کے علاوہ, تو اللہ عز و جل اس بندے سے پوچھے گا, اے بندے میں نے تجھے جوانی دی تھی, تجھے جوانی کس طرح صرف کی, کس طرح خرچ کی؟ یہ دوسرا سوال ہوگا. تیسرا سوال اللہ عز و جل بندے سے کہے گا, اے میرے بندے تو نے مال کہاں سے کمایا اور مال تو نے کہاں پر خرچ کیا؟ یہ تیسرا سوال. اور بعض حدیثوں میں یہ ہے کہ تیسرا سوال ہے, اے بندے تو نے مال کہاں سے کمایا, اور چوتھا سوال اس میں یہ بنایا گیا ہے کہ تو نے مال کہاں خرچ کیا. بعض حدیثوں میں بیٹھا یہی فرمایا گیا کہ یہ ایک ہی سوال ہے, تو کوئی اس میں کوئی پرابلم نہیں, کیونکہ حدیث چار بھی کہی گئی, حدیث پانچ بھی کہی گئی. تو ایک تیسری سوال یہ ہوتا, تو نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں پر خرچ کیا. اور چوتھا سوال یہ ہوگا, اور یہ سوال تو اتنا اہم ہے کہ تو نے علم کتنا حاصل کیا, اور اس پر کتنا عمل کیا. اب ہم اس کو, ان سوالوں کو ہمارے زندگی میں ہم دیکھیں, کیا ہم اگر قیامت, اگر آج موت ہو جائے, ہم ہر بندہ اپنے طور پہ سوچیں, اگر میری آج موت ہو جائے میں قبر میں چلا جاؤں, کیا میں اس پہلا سوال کا جواب دے سکتا ہوں اللہ کی بارگاہ میں, اللہ مجھ سے پوچھے کہ اے میرے بندے تم نے زندگی میں نے دی تھی تو نے کیسے خرچ کی؟ کیا ہم دے سکتے ہیں جواب اس کا؟ ہماری زندگی کیسے صرف ہو رہی ہے؟ دیکھیں آپ, اگر میری زندگی دیکھیں تو میں کہہ سکتا ہوں کہ میری زندگی صرف ہو رہی ہے, دنیا میں صرف ہو رہی ہے. صرف میں نماز 5 وقت ہی پڑھتا ہوں, تھوڑا سا دین کا کام کرتا ہوں, لیکن اللہ خدا کی قسم میری بھی زندگی جو ہے دنیا میں صرف ہو گئی. تو میں کیا جواب دوں گا اللہ کو کہ اللہ تم نے مجھے زندگی دی تو میں نے دنیا کمائی, میں نے جو ہے جا کر کالج میں میں نے ڈگری حاصل کی, کیا جواب دوں گا میں اللہ کو؟ تو ہمارے لیے لمحے فکریا ہے میرے بھائی. اور ایک بہت شاعر نے ایک بہت اچھی بات, مولانا امتیاز قادری صاحب نے بہت اچھا ایک شعر لکھا ہے, جگا جی لگانے کی دنیا نے, آپ نے فرمایا جگا جی لگانے کی دنیا نہیں, یہ عبرت کی جان ہے تماشا نہیں, یعنی یہ عبرت کی دنیا ہے, یہ تماشا نہیں, کھیل تماشوں کے لیے اللہ نے ہمیں نہیں بھیجا. تو یہاں پر ہم کیا جواب دیں گے؟ کیا یہ کہیں گے یا اللہ تو نے مجھے زندگی دی تھی, میں نے انجینئر بنا, میں ڈاکٹر بنا, بننے کے بعد میں نے مکان بنایا, میرے بیوی بچوں کو میں نے پالا, کیا ہم یہ جواب دے سکیں گے؟ اللہ نے ہمیں بنایا تھا عبادت کے لیے, کیا ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں؟ کیا ہم نمازوں کی پابندی کے ساتھ دنیا کی
काम आप करिए, उसमें कोई दीन मना नहीं फरमाता। क्या हम ये करते हैं कि हम जो जो दुनियावी दीनी चीजें क्या उस पर अमल करते हैं, क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हैं, तो हम क्या जवाब देंगे इस बात का? तो ये पहला सवाल है, जवाब हमारे पास है या नहीं। और कुर्बान जाए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उम्मत है। आजकल होता यह है एग्जाम सभी चल रहे हैं, हमें एग्जाम में कौन से सवाल आते पता नहीं, लेकिन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत आप पर कुर्बान जाए कि आपने कहा कि मेरे उम्मतियों मैं तुम्हें सवाल भी बता रहा हूँ उसका जवाब भी बता रहा हूँ। ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत है। तो मेरे भाइयों, सबसे पहली बात, क्या हम दुनिया हमारी जिंदगी उस तरह से गुजार रहे हैं जिस तरह से अल्लाह ने हुक्म फरमाया? ये अपने तौर पर सोचिए, आप मुझे ना बताए मैं ना आपको बताऊंगा। अब अपने दिल से पूछे, जमीन से पूछे, क्या हम उस तरह से जिंदगी गुजार रहे हैं जिस तरह से कुरान और सुन्नत में फरमाया गया? हम किस कहेंगे नहीं, हम तो उस तरह से नहीं गुजार रहे। तुम क्या जवाब देंगे अल्लाह से? फिर दूसरा सवाल होगा कि ऐ मेरे बंदे, तूने जिंदगी कहां पर, तूने जवानी मैंने दी थी तो जवानी तूने कैसी गुजारी? और खुदा की कसम, आज का दौर इतना खराब हो चुका है, जवानी के दौर का तो हाल हम बिल्कुल, आप, मैं भी जवानी में हूं और आप लोग भी हैं, आप इस बात को बेहतरीन तरीके से जानते हैं कि आजकल हमारे नौजवानों का हाल क्या है। आप देखते हैं कि रोडों पर, गलियों में, कॉलेजों में, स्कूलों में, हर जगह पर एक सबसे बुरी आदत जो हरामकारी जो हमारे नौजवान भाइयों में आ चुकी है वो है इश्क करना, मोहब्बत करना। हर बच्चे को, एक दिन के बच्चे को देखे तो उसे पूछ रहे कि भाई तेरी गर्लफ्रेंड है या नहीं है, तो हाँ मेरे पास एक दो गर्लफ्रेंड्स है, माजल्ला सुबह माजल्ला, ये हराम और जिना है। और बाद लोग जो है फेसबुक पर, ट्विटर पर, यूट्यूब पर बैठ कर जो है चैटिंग वगैरह करते, समस्या नहीं है, कुछ भी नहीं है, हम देख तो नहीं रहे, हम बात तो नहीं कर रहे, तो उलमा फरमाते ये भी हराम है, इसलिए क्योंकि अजनबी मर्द और अजनबी औरत एक दूसरे से बात कर रही है। तो क्या हम अल्लाह से ये जवाब देंगे, या अल्लाह मैंने जिंदगी तूने दी थी, मैंने माजल्ला इतने गर्लफ्रेंड्स बनाए, माजल्ला सुमा माजल्ला मैंने इतने जिना कार्या किए, क्या हम बता सकेंगे? आप मुझे जवाब दे, क्या हम बता सकेंगे? तो कौन सी जिंदगी हम जी रहे हैं बताइए? क्या हम जिंदगी हमारी जवानी इसलिए थी कि हम जो है ना सिर्फ अपने अय्याशियां करते हुए थे? हम जवाब दे सकेंगे नहीं। सहाबा इकराम की बारगाह में आइए, एक वाकया सुनिए। यहाँ पर हजरत एक सहाबी थे जिनकी जो है ना नया नया निकाह हुआ था, उनका सिर्फ नया नया सिर्फ एक पहली शादी की रात थी। उस रात में एक मुनादी ने निदा दी कि यहाँ पर जो है जंग का मामला हो रहा है, जंग उहद का जो है मार का तैयार हो रहा है, काफिरों ने हम पर हमला किया, तमाम के तमाम गाजी अपने घरों से निकलकर जिहाद की तरफ आ जाए, ये ऐलान हुआ। तो उनकी सबसे पहली, अभी एक ही रात शादी हुई थी उनकी, तो वो उसी हालत में जिस तरह थे उसी हालत में वो जिहाद के मैदान में जिहाद करने के लिए निकल गए। और वो जिहाद में लड़ते लड़ते जब उनको शहीद किया गया तो तमाम सहाबा इकराम ने उनकी लाश को ढूंढने के लिए कोशिश की कि ये जो है हजरत हंजला, इनका नाम है हजरत हंजला, तो उनको देखा कि कहाँ पर है, तो देखा कि कोई वहां पर मौजूद ही नहीं, कहीं लाशों में जो शहदा इकराम की जो लाश मुबारक थी कहीं पर मौजूद नहीं। तो जब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहर की तरफ देखा तो मुस्कुराकर कहा कि मेरे जो सहाबी है उसको हजरत, दो फरिश्ते आसमान से उतरे हैं और फरिश्ते आसमान से उतरने के बाद गुस्ल दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो गुस्ल की हालत छपती थी उन्हें, लेकिन दीन के खातिर, दीन के जज्बे के खातिर वो ऐसी हालत में आ गए तो अल्लाह ने ऐसा उनका मखामता फरमाया कि फरिश्ते उन्हें बाकी गुस्ल दे रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो यहाँ पर देखें हमारा हाल क्या है। अगर अब मैं पूछूं तेरे भाई, आजकल तो ऐसे शेर भी बगाड़ने वाले लोग हैं, बात कहते हैं भाई अगर मैं सहाबा के दौर में होता तो मैं ऐसा करता, काश मैं सहाबा के दौर में होता तो मैं सहाबा को देखता था, मैं भी सहाबी होता था। मैं कहता हूँ उलमा इकराम फरमाते हैं मेरे भाई, अगर तुम सहाबा इकराम के दौर में होते तो जो सहाबा इकराम की तकलीफ बर्दाश्त की है, जो दीन के लिए मेहनत की है, उसमें से एक जर्रा भी अगर तुम पर गिरे ना, माजल्ला ऐसा भी हो सकता है कि दिन से भाग जाए। क्यों? वजह यह है कि सहाबा इकराम ने इतनी तकलीफें बर्दाश्त की लेकिन दीन के खातिर उन्होंने अपनी जान, अपनी माल, इज्जत तो आप लोग, तमाम चीजें उन्होंने कुर्बान कर दी। वजह क्या थी? दीन की मोहब्बत, इस्लाम का जज्बा, इस्लाम की मोहब्बत। तो हम अपने आप से सवाल करें, क्या मैं जवानी में हूं? क्या मैं अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक जिंदगी गुजार रहा हूँ? यह हर एक शख्स अपने आप से सवाल करे। मैं अपने आप से सवाल करता हूँ। और जब देखिए यहाँ पर एक बात याद रखें, दुनिया जो है ये असबाब है और ये आलम असबाब का मतलब ये होता है हमें यहाँ पर बरतने के लिए भेजा गया। यानी यहाँ पर आपको कोई पकड़ के नहीं पूछेगा कि भाई तुमने ये गुनाह किया था तेरी सजा ये है, नहीं, बल्कि जब कयामत का मैदान होगा, जब हमारा हिसाब किताब होगा ना, तो हम वहां पर जवाब देना होगा कि मैंने
जिंदगी इस तरह से गुजारी है। देखिए दुनिया में हम दिन में रात में अपने मोबाइल के जरिए हम चाहे कुछ भी कर ले, किसी को पता नहीं चलेगा, हिस्ट्री डिलीट कर दे किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन अल्लाह तो देख रहा है। फरिश्ते हमारे साथ किरामन कातिबीन है, वो तो देख रहे हैं, तो वो तो लिख रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं। तो ये मेरे भाई हमारी जवानी हम जो गुजार रहे हैं, इसे हमें चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल के खुशनुदी के खातिर, दीन के खुशनुदी के खातिर हम इसे गुजारे। तो जब हम जवाब दे सकेंगे, अल्लाह मैंने जवानी मैंने किसी हराम कार्य में नहीं गुजारी, मैंने किसी गैर औरत के साथ कोई रिश्ता नहीं बनाया, मैंने कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में नहीं पड़ी, तो हम भी जवाब दे सकेंगे। अगर हमारा हाल यही रहा तो हम क्या जवाब दे सकेंगे। और तीसरी बात यहाँ पर हुज़ूर पाक ने फरमाई, अल्लाह अज़्ज़ोजल सवाल करेगा, मेरे बंदे तूने माल कहाँ से कमाया, तूने माल कहाँ से कमाया और कहाँ पर खर्च किया। और ये ऐसा पॉइंट है कि आज सारी दुनिया आप देख लीजिए, हर शहर हर गली हर चौराहा देख लीजिए, हर दुकान देख लीजिए, हर एक शख्स जो है सिर्फ और सिर्फ माल का दीवाना है। इंक्लूडिंग भी मैं नहीं कह रहा हूँ कि भाई मैं बहुत बड़ा पहुंचे हुआ शेर हूँ, नहीं, मैं भी माल के लिए काम करता हूँ, लेकिन मेरा जो तरीका वो अलग से। मैं आपसे एक बात अर्ज करता हूँ, हर शख्स दुनिया में यही कहता भाई उसको बेकार की बातें हैं, सिर्फ माल कमाना है अपने को, ज्यादा से ज्यादा माल जमा करना है या नहीं। हर शख्स अगर देखिए कोई शख्स आप देख रहे हैं आज की दुनिया में जो कहे भाई माल वगैरह कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आखिरत अपने लिए इंपॉर्टेंट है, कितने लोग आपने देखा है इस तरह से कहे कि माल वगैरह कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आखिरत इंपॉर्टेंट है आपने देखा। अच्छा आपने से कितने लोगों ने ये देखा कि भाई दुनिया में है तो पैसा कमाना, पैसा ही सब कुछ है, पैसा ही इंपॉर्टेंट है, कितने लोगों ने सुना है, ये लोग कहते हैं या नहीं, आप हाथ उठा के मुझे समझाए, आपने सबने सुना है पैसा ही इंपॉर्टेंट है, पैसा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर अल्लाह ये नहीं सवाल करेगा कि मेरे बंदे तूने पैसे कहाँ से कमाए या सिर्फ कहीं पर खर्च किए, नहीं, बल्कि अल्लाह कहेगा मेरे बंदे तूने कहाँ से कमाए और कहाँ पर खर्च किए। तो सबसे पहले ये बात देखें कि हम कहाँ से कमा रहे हैं, सबसे पहले ये बात देखें हम कहाँ से कमा रहे हैं। तो सबसे पहले बात याद रखें, जो मेरे भाई यहाँ पर अभी कारोबार भी नहीं कर रहे या कोई जॉब भी नहीं कर रहे, फिर भी अपने जहन में बात रखें कि हलाल और हराम ये ऐसी चीज है कि कोई शख्स अगर कोई चीज में यानी झूठ बोल दे, अगर मैं कह दूं कि भाई एक्चुअल में ये चीज जो है असल है 5 रुपए की, तो मैं बेचना चाह रहा हूँ 10 रुपए में, तो क्या झूठ बोलता हूँ, हमको कुछ जो है ना 8 रुपए में पड़ी तो हम आपको कैसा देना 5 रुपए में, झूठ बोलते हैं या नहीं बोलते, अक्सर आम अल्फाज हो चुके हैं। तो यहाँ पर उलमा फरमाते हैं झूठ बोलकर बेचना ये हराम में दाखिल है। दूसरी चीज क्या होती है, दूसरी चीज में जो है घबरा करते हैं माल में, जैसे कि कोई आप दुकान पर चले जाए तो उसमें एक्चुअल में क्या करते हैं, जान बूझ के उसमें मिलावट कर देते हैं ताकि वो मिलावटी चीज जो है ना ज्यादा मिक्स हो जाए और बिक जाए, होता है या नहीं होता। तो यहाँ पर आप एक बात याद रखें, तो ये अक्सर होता है इस वजह से है कि आदमी जब थोड़ा सा पैसा कमाता है ना उसको लालच बढ़ जाता है, और लालच इसलिए बढ़ती है वो खुद ऑटोमेटिक नहीं बढ़ती। यहाँ पर एक बात मैं सुनाता चलूँ मैं आपको कि वजह क्या है कि जब से दुनिया में सबसे पहले जब दिरहम, यानी उस दौर में तो नोट वगैरह नहीं थी, दिरहम जब दुनिया में सबसे पहले दिरहम जब बना तो शैतान उसको आया, आकर उसने चूमा, उसको आंखों से लगा, किसने, शैतान ने आंखों से लगाया, लगाने के बाद कहा, चूमा, कहा जो इससे मोहब्बत करेगा, जो माल से मोहब्बत करेगा वो मेरा गुलाम मेरा बंदा बन जाएगा। अल्लाह अकबर। और आप देखिए काफिरों में अक्सर होता है, मैं तो दुष्कर पे रहता हूँ जहाँ पर तकरीबन गैर मुस्लिम लोग होते हैं, जब भी कोई पैसा नीचे गिरता उठाकर आंखों को लगाते हैं, कितने लोगों ने देखा है ये चीज को, अक्सर होता है वो लोग आंखों को लगाते हैं। तो वजह यही है कि जो शैतान ने कहा जो इसको आंखों से लगाएगा वो क्या बनेगा, गुलाम, लेकिन यहाँ पर जो मोहब्बत करेगा वो भी क्या बनेगा, शैतान का गुलाम। तो यहाँ पर होता ही है मेरे भाई, समझो आप इस बात को समझो, लॉजिक को समझो कि सबसे पहले जब बंदा कुछ पैसे कमाता है तो उससे एक तकब्बुर आता है इसके दिल में कि भाई मेरे पास ये पैसा आ चुका है, तो शैतान उसको पीछे से बांटता है कि भाई थोड़ा सा और कमा तो इससे आगे निकल जाएगा, थोड़ा सा और कमा इससे आगे निकल जाएगा। तो ये एक वाक्य मैं आपकी बात में अर्ज करूँ जो बहुत ही इबरतनाक है और हमारे लिए बहुत ही अहम है। तो ये वाक्य कोई हदीस की किताब में नहीं, बल्कि ये वाक्य जो है पिछली उम्मतों से जो है उलमा करम के जरिए से आया, हदीस में नहीं आया। ये वाक्य इस तरह से है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने एक हवारी से, जैसे कि हवारी यानी जो साथ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ होते थे, तो उनके साथ एक जो हवारी था वो चल रहा था और आपके पास 3 रोटी के टुकड़े थे, कितने रोटी के टुकड़े थे, 3। तो आपने कहा ठीक है हम एक जगह पर रुकते हैं, तुम एक रोटी का टुकड़ा खा लो, मैं एक रोटी का टुकड़ा खा लूंगा और एक रोटी का टुकड़ा हम बचा कर रखेंगे। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी जरूरत के लिए कुछ आगे कोई बाजू जाते हैं, तो वो शख्स क्या करता है कि वो एक जो रोटी का टुकड़ा था वो उसने खा लिया। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस आए, आने के बाद जब बैठे तो आपने कहा कि ये तीसरे रोटी के टुकड़े तो किसने खाया, यहाँ पर तो 3 थे तो अभी तो 2 मौजूद है, ये तीसरा किसने खाया। उस शख्स ने
कहा मुझे तो नहीं मालूम किसने खाया। तो हजरत ईसा अलैहि सलाम ने एक रोटी का टुकड़ा ले लिया, खा लिया और एक रोटी का टुकड़ा उस शख्स को दे दिया और साथ चल के गए। जब आगे कुछ देर के बाद गुजरे तो वहां पर हिरने, तीन हिरने जो है जा रहे थे। हजरत ईसा अलैहि सलाम ने हुक्म दिया तो भागती हुई आई। आने के बाद आपने उसका जो है गोश्त वगैरह बनाया, तीन का गोश्त बना दिया। बनाने के बाद कहा कि एक जो गोश्त, एक हिरन का जो गोश्त है वो मेरे लिए, एक तुम्हारे लिए और एक उसके लिए जिसने ये रोटी खाई। शख्स ने कहा मुझे तो नहीं पता किसने खाई। तो हजरत ईसा अलैहि सलाम ने अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की इजाजत से आपने उस हिरन को हुक्म दिया कि तुम वापस जिंदा हो जाओ। तो वो वापस जिंदा हो गए और दौड़ती हुई वापस चले गए। फिर उसके बाद कुछ आगे बढ़ते, आगे बढ़ने के बाद में वहां पर एक जो है समंदर होता है। समंदर पर हजरत ईसा अलैहि सलाम की एक करामत, ये जो है मौजूदा था कि आप वहां पर पानी के ऊपर उस शख्स का हाथ पकड़ते हुए चलते हैं। तो आप उससे अर्ज करते हैं, खुदा की कसम मैंने तुझे ये मौजूदा दिखाया, बता ये तीसरी रोटी किसने खाई थी। वो शख्स कहता है मुझे पता नहीं। समझ गया, पहली बार उसको हरनी का एक मौजूदा बताया, उसने कहा मुझे पता नहीं। दूसरी बार उसको पानी पर से चलाया, उसने कहा मुझे पता नहीं। उसको लालच नहीं आ रहा था इस चीजों से, नहीं। उसके बाद जब आगे गुजरे तो वहां पर मट्टी के कुछ ढेर थे, मट्टी यानी उस दौर में डेजर्ट वगैरह होती थी। तो वहां पर हजरत ईसा अलैहि सलाम ने हुक्म फरमाया उस मट्टी को कि तू जो है ना सोना बन जा। तो जैसा आपने हुक्म फरमाया कि मौजूदे से वो मट्टी जो है बदल कर तीन सोने के ईंट बन गए। कितने? तीन सोने के ईंट बन गए। जैसे वो तीन सोने के ईंट बन गए, अब हजरत ईसा अलैहि सलाम ने शख्स से पूछा, अब बता ये एक ईंट मेरे लिए है और ये ईंट तेरे लिए है और ये दूसरी तीसरी उसके लिए है जिसने ये खाया। तो उसने फौरन कहा, क्योंकि लालच दिल में आ गया, फौरन कहा कि वो तीसरी रोटी मैंने खाई थी, मुझे दे दीजिए। हजरत ईसा अलैहि सलाम ने कहा ये तमाम तीन के तीन तेरे लिए है, तू लालची शख्स है, तू मेरे साथ रहने के काबिल नहीं। वो तीन के तीन आपने उसे दे दिए। देने के बाद में अब आगे बढ़ गए। जब आप आगे बढ़ गए, शख्स तीन ईंट को लेकर इतना खुश, इतना अब सोचिए आज के दौर में अगर आपको तीन सोने के ईंट मिल जाए तो आप जमीन पर रहेंगे? लोग जमीन पर नहीं, आसमानों में उड़ने के पावर देखते हैं या नहीं? तो उस शख्स को तीन जब ईंट मिल गए तो वो इतना खुश हो गया। लेकिन वहां से हुआ ये कि दो डाकू वहां पर आकर उस पर हमला करने की कोशिश करते, उसके ईंट लेने की कोशिश कर रहे। इस शख्स ने रुकाकर पूछा, देखो भाई हम लोग तीन लोग हैं, आप मुझे मारिए मत, ऐसा करेंगे आप एक मिनट रख लीजिए, आप एक मिनट रख लीजिए, मैं एक मिनट रखूंगा। तो वो डाकू बोलते हैं अच्छी बात है, मैं मर्डर भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसको, सिर्फ इन्हें खुशी से दे रहा है, ठीक है। तो वो लोग आगे बढ़ते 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 जब आगे चले गए, आगे जाने के बाद में वो तीन शख्स एक जगह पर बैठे हुए, बहुत ज्यादा भूख लग रही थी। भूख लगने की वजह से एक शख्स जिसका माल था उसने कहा, देखिए हम एक ऐसा काम करेंगे कि मैं जो है ना बाहर जाकर आपके लिए खाना ला, मैं आपके लिए खाना ला। उन्होंने कहा ठीक है, बहुत अच्छी बात है, सोना तो यहीं पर है, तीन के तीन सोने की यहाँ पर है, तो वो बाहर जाकर खाना लाएगा। तो यहाँ पर इन दो डाकुओं ने एक तरकीब दिमाग में बनाई, इनके दिल में लालच आ गया था कि वो तीन अगर तीनों में बांटेंगे तो एक एक मिलेगी, अगर उसको मार देंगे तो हमें कितने मिलेंगे, वन एंड हाफ मिल जाएंगे। तो इन्होंने क्या प्लान बनाया, जैसा वो आएगा तो हम उसे जो है पत्थर वगैरह फेंक कर उसे मार देंगे, हलाक कर देंगे। तो उन्होंने ये तरकीब बना ली। वो शख्स जो खाना लाने के लिए गया था उसने एक प्लान दिल में बनाया, क्यों लालच, पैसों की लालच, उसने एक प्लान बनाया, मैं खाने में जहर मिलाता हूँ, मिलाकर इनको खिलाता हूँ, अगर ये दो मर गए तो खाना पूरा मेरा हो जाएगा। तो वहां पर होता ये मेरे भाई कि वो शख्स आता है, आते ही लोग उस पर हमला करते हैं, उसको मार देते हैं। तो बचे कितने लोग, दो लोग, और ईंट कितने बची, तीन। वो जो खाना लाते हैं ये लोग बिल्कुल खुश हो गए कि हमें तीन ईंट मिल गई, और वो खोल कर खाना जैसे खाते हैं वो दो के दो शख्स भूमि पर खड़ा होते हैं। तो वहां पर तीन मुर्दी लाश और तीन ईंट सोने की पड़ी हुई होती है। तो कई कई अरसे के बाद हजरत ईसा अलैहि सलाम का जब वहां से गुजर होता है तो हजरत ईसा अलैहि सलाम फरमाते हैं कि यही है दुनिया और यही है दुनिया से मोहब्बत करने वालों का हश्र, यानी जो बंदा दुनिया से मोहब्बत करेगा, माल से मोहब्बत करेगा, दीन से ज्यादा माल से मोहब्बत करेगा, जिस तरह इस शख्स का हाल हुआ है उसी तरह हर एक का हाल होने वाला है। तो मेरे भाई इस ये जो मैंने आपको जो वाक्य सुनाया है ये बचे, और इसका मकसद यही है कि हजरत ईसा सलाम ने फरमाया कि जो शख्स, जो बंदा माल से इतनी ज्यादा मोहब्बत करे कि वो नमाजों को छोड़ दे, वो रोजे को छोड़ दे, वो जो है दीन के जो बुनियादी उसूल से छोड़ दे, तो वो माल उसके लिए जो है बिल्कुल भी फायदेमंद नहीं बल्कि नुकसान दे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो आप हलाल तरीके से माल कमाना है ये हराम है, मैंने बता रहा हूँ, मैं ये बता रहा हूँ कि भाई आप जितना चाहे माल हासिल करें, लेकिन एक शर्त उस पर ये है कि आप हलाल तरीके से माल कोशिश कर ले, आप कमाने की कोशिश करें, जैसे झूठ नहीं बोलना, जैसे पॉइंट्स आप याद रखें, झूठ नहीं बोलना है,
चाहे अगर वो काफिर भी है तो उसे झूठ बोलकर धोखा देना नहीं है और मिलावट वगैरह करके माल नहीं बेचना है, बल्कि हलाल तरीके से। मैं तो यहाँ तक बुजुर्गों का वाकया पढ़ रहा हूँ कि एक बुजुर्ग ऐसे होते थे कि जब उनके दुकान पर कोई आता था तो अगर उस कपड़े पर कुछ प्रॉब्लम या कुछ खामी होती तो वो खामी बताते कि भाई इसमें ये खामी है, आपको लेना है तो लो वरना ना। यानी हमारे बुजुर्गों ने दिन का ये हाल था कि अगर खामी हो तो क्या कहते कि ये खामी अगर है आप लेना है। अपना हाल क्या होता है कि खामी छिपाते हैं, है या नहीं। तो यही हराम तरीके से कमाने का एक नतीजा होता है कि अगर हम हराम तरीके से कमाएंगे तो हमारे पेट में हराम जाएगा, हमारे बच्चों के पेट में हराम जाएगा और इसी वजह से क्या घर में बरकत भी नहीं होती और घर में खैर भी नहीं होती। और एक अहम बात मैं आपकी बात करना चाहता हूँ कि मैंने देखा कि भाई पहले तो जो है दुनियादार लोग धोखेबाजी करते थे, यानी आप मेरे पास से 1,00,000 रुपए लिए, लेने के बाद गोली शूट गोल हो गया, ऐसा होता है, तकरीबन होता है। आप मेरे पास से कुछ अमाउंट लिया, आप दिख नहीं रहे, है ना, तो ये धोखा देकर उसने हराम तरीके से कमाया नहीं कमाया। लेकिन आज अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि दुनियावी चीज जो दुनियावी लोगों में पाई जाती है, अफसोस के साथ सब करोड़ अफसोस के साथ आज कुछ ऐसे उलमा-ए-किराम भी अपने आप को जो कहते हैं, आज कुछ ऐसे भी आलिम या हाफिज लोग भी मौजूद हैं, मदरसे भी वैसे मौजूद हैं जो लोगों को लूटते हैं, लोगों को क्या करते हैं। मैं इस वजह से बोल रहा हूँ कि मैं एक आलिम हूँ, आलिम की तरबियत हासिल कर रहा हूँ, तो मेरा यह हक बनता है कि मैं हर मुसलमान भाई को आगाह करूँ कि जिस तरह आप जो नॉर्मल धोखे बाद उसको तो बच जाते हैं, लेकिन वो लोग जो दीनी लिबादा ओढ़कर लोगों को धोखा दे रहे हैं तो उससे भी बचना हमारे लिए जरूरी है या नहीं। तो ये लोग ऐसे करते हैं कि देखिए सिंपल सी बात को बता रहा हूँ, जब भी आप कोई भी ज़कात का अमाउंट किसी भी मदरसे को दे या कहीं पर भी दे, सबसे पहले आप ये पूछे कि वह अहले सुन्नत जमात का मदरसा है या नहीं। अगर है तो आप अमाउंट दें और उनके पास से रसीद, उनके पास से क्या ले, रसीद ले। क्योंकि आजकल होता ये है कि अगर आप समझते भाई मैं दिखावा नहीं करना चाहता, आपकी नीयत अच्छी होती है तो मैं दिखावा नहीं करना चाहता, आप रसीद नहीं लिए, तो वो लोग क्या करते हैं, वो पैसे छीन ले जाते हैं। और मैं ये देखा हूँ, मैं सुना हूँ और मैं कई लोगों से ये बात कंफर्म कर रहा हूँ कि कई लोग ऐसे हैं जो देखिए जिनकी तादाद बहुत कम है लेकिन उन्होंने बिल्डिंगें खड़ा कर दी। तो मैं पूछूं कि भाई ये बिल्डिंग आपके पास कहाँ से आई, आप तो जो है मौलाना है, आलिम साहब है और आपका कोई बिजनेस भी नहीं, आपके वालिद साहब का कोई कारोबार नहीं, सिर्फ आप इतनी सी जॉब में इतनी बड़ी बिल्डिंग कैसे बनाए। तो इन्होंने लिया अल्लाह का फजल, माशाल्लाह सुभानअल्लाह, हराम काम करके लोगों का पैसा लूट कर आप कह रहे कि अल्लाह का फजल है, ये तो जो है ना ऐसा है कि चोरी करके ऊपर से सीना चोरी कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप मेरे भाई याद रखें, किसी भी आप मदरसे सुन्नी मदरसे को जब भी आप कोई चंदा दे, जब भी कोई अमाउंट दे, किसी की मदद करे, तो आप बराए करम एक काम करें, उनके पास से आप क्या लीजिए, रिसिप्ट लीजिए। क्या लीजिए, रिसिप्ट। भाई आप रिसिप्ट लिख के दीजिए, मैंने आप अल्हम्दुलिल्लाह दीन के लिए दावत किया। इससे ये होता है कि जो आगे वाला है उसको अगर पैसे हाथ में नहीं आएंगे तो उसको लालच नहीं पड़ेगी। जैसे मैंने अभी एक किस्सा सुनाया, तो जब लालच नहीं पड़ेगी तो वो दीन का काम जो आप दीन के लिए कर रहे हैं वो दीन में रहेगा और इंशाल्लाह उससे उनका भी फायदा होगा, यानी वो काम से बचे रहेंगे और इंशाल्लाह हमारा भी फायदा होगा। ये जरूर नजर आप कीजिए, क्योंकि मैंने आजकल नेट के जरिए से देखा है और लोकल में भी मैंने बहुत सारे देखा है कि बहुत सारे लोग दीनी लिबादा ओढ़कर ये काम कर रहे हैं, तो हमें उनसे भी बचना है और अपने आप को भी बचाना है। तो यहाँ पर हमने देखा कि तीसरा हमारा काम ये है, अल्लाह सवाल ये पूछेगा कि बंदे तूने कहाँ से कमाया, तो हमने एक बात क्या कमाया, उसके बाद अल्लाह से सवाल करेगा कि बंदे तूने कहाँ पर खर्च किया, बंदे तूने कहाँ पर खर्च किया, और हम देखें कि हमारा माल कहाँ पर खर्च हो रहा है। देखिए एक सिंपल सी बात है, सिंपल सी लॉजिक है, अगर कोई पैसा हम हलाल तरीके से कमाए और उसे लेकर जला दें, ये जायज होगा या ना जायज होगा। मैं कमा रहा हूँ हलाल तरीके से, बिल्कुल सच्चाई के साथ ईमानदारी के साथ कमा रहा हूँ, लेकर जाकर मैं जला रहा हूँ उस पैसों को, तो ये मेरे लिए हलाल है या हराम है? हराम है ना। तो आप मुझे बताएं, आजकल जो शादी ब्याह हो रही है उसमें आप जो है लाखों रुपए हजारों रुपए के पटाखे लाकर रख रहे हैं, रखियों से अपने हाथों से जो माचिस से जला रहे हैं, मेरे भाई ये बताए कि वो पैसा जलाना हुआ या नहीं हुआ। तो बताइए पटाखे जलाना क्या ये हलाल है या हराम है? ये हराम है। तो आपसे ये सवाल नहीं होगा कि भाई मैं तो हलाल कमा रहा हूँ, नहीं, बल्कि ये भी अल्लाह पूछेगा कि ये बंदे तूने कहाँ खर्च किया। तो आप कहेंगे कि मैंने पटाखे जलाए हैं, मैंने बैंड बाजा बजाया, क्या हम कर सकेंगे? तो मेरे भाई हमारे लिए ये भी फर्ज है कि जिस तरह हम हलाल तरीके से कमाए उसे हलाल तरीके में भी खर्च करें। हलाल तरीका यानी अपने बीवी बच्चों के लिए कुछ काम करें, अपने वालिदैन के लिए कुछ काम करें, दीन के लिए, मैंने जिस तरह कहा ईमानदारी के साथ दीन के लिए दीन के नाम में खर्च करें, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। हम जो है अल्लाह की बात में खर्च कर सकते हैं, या अल्लाह मैंने अपने बीवी बच्चों को से पाला है, इस हलाल कमाई से मैंने वालिदैन की खिदमत की है, इस हलाल कमाई से मैंने दीन की खिदमत की है। तो अल्लाह सब आपसे खुश होगा अगर आप कहेंगे कि नहीं मैंने जो है ये कहा। और एक बात याद रखिए, कुरान पाक में अल्लाह सब फरमाता है, एक मुझे
मुझे जो है सूरह का नाम याद नहीं आ रहा, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ये आयत बहुत पढ़ी है, उसका मैं तर्जुमा आपकी बात में अर्ज करता हूँ। अल्लाह फरमाता है कि ऐ बंदे फुजूल मत उड़ा, ऐ बंदे फुजूल मत उड़ा, बेशक फुजूल उड़ाने वाले शैतान के भाई हैं। अल्लाह क्या फरमाता है, ऐ बंदे फुजूल मत उड़ा, फुजूल उड़ाने वाले शैतान के क्या है, भाई है। तो उलमा फरमाते हैं कि फुजूल का माना वो होता है, मैं आपकी बात करना सिंपल से अर्ज करता हूँ, अगर कोई चीज हमारे पास अगर 1 रुपए में कोई चीज आ रही है और वो 1 रुपए में हमारी जरूरत पूरी हो रही है, वो 1 रुपए की जगह पर अगर 5 रुपए आप लगाएंगे तो ये क्या होगा, फुजूल होगा। ये क्या होगा, यानी जो काम दुनिया और दीन के लिए कोई फायदेमंद नहीं है वो चीज क्या है, फुजूल है। यानी अगर एग्जाम्पल बता रहा हूँ, अगर हम कुछ क्रॉस रूम पे गए, ठीक है, वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी सी जो ना पैटर्न के अच्छे से कपड़े मौजूद है, लेकिन आज के लोगों का एक मेंटालिटी है, नहीं मैं ब्रांडेड हूँ, क्या कहेंगे लोग, मैं ब्रांड। तो यहाँ पर हमारे इस दौर के हिसाब से ब्रांडेड में सिर्फ क्या किया जाता है, लूटा जाता है, क्या किया जाता है। और मुझे पूछिए आप, क्योंकि मैं मार्केटिंग भी करता हूँ, तो जितना पैसा वो लोग मार्केटिंग में लगाते हैं उतना पैसा हम से लेते हैं। तो हमें चाहिए कि वो चीज़ हम इख्तियार करें जिसमें फजूल खर्ची ना हो, यानी जो चीज़ जो लिमिट में आ रही है वो चीज़ ले लें। जैसे एग्जाम्पल आप आमतौर पर देखिए बैग्स वगैरह के हालात देखिए, एक नॉर्मल सी बैग मिलती है अगर 50,000, ठीक है, अब उसमें ऐसे शो चीज अटैच कर देते हैं, ऐसे ब्रांड्स वगैरह अटैच करके बोलते हैं कि ये लाख, ये गाड़ी 1,70,000 की है। मैं अगर इसमें और ब्रांड में आप जाएंगे तो ये 12 लाख की गाड़ी है, जैसे कि स्पोर्ट्स बाइक का नाम दिया जाता है ना, 12 लाख 15 लाख की गाड़ी मिलती है। तो लोग खरीद भी रहे हैं, लोग शौक भी कर रहे हैं। तो मैं उनसे यही करता हूँ कि भाई ये जो खर्च कर रहे हैं ये सिर्फ आप दुनिया की ख्वाहिश अपनी नफ्स की ख्वाहिश के लिए बढ़ावे के लिए कर रहे हैं, इसमें कौन सा दीन का फायदा हो रहा है बताइए, और कौन सा दुनिया का फायदा हो रहा है। ऐसी हालत होती है कि एक बंदा बैठे तो पीछे नहीं बैठ सकते, कुछ सौदा आप नहीं जा सकते। तो ये किस वजह से कर रहे हैं, लोगों को इम्प्रेस करने के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम खर्च भी करें तो अपने पास पैसे हलाल क्या रहे, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप जो है ना करोड़ों रुपए खर्च कर दे, नहीं, बल्कि उस खर्च करने पर भी हमें पाबंदी करनी चाहिए। क्यों, अल्लाह ने साफ फरमाया कि फजूल खर्च करने वाले किसके भाई है, शैतान के। और शैतान हमारा खुला दुश्मन है, क्या कुरान में अल्लाह कई जगह जगह पर फरमाता है शैतान के नक्शे कदम पर चलने से बचो, शैतान बेशक तुम्हारा खुला दुश्मन है, शैतान अदू और दुश्मन है। तो हमें चाहिए कि हम उसका साथ ना दें, बल्कि हम वो तरीका अपनाएं जो सुन्नतों का तरीका है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इस सवाल का भी जवाब अल्लाह की बातों में दे सकेंगे, या तो मैंने इसको हलाल तरीके से मैंने खर्च किया। और आखिरी सवाल जो बंदे से अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाएगा, पूछेगा कि बंदे तूने इल्म कितना हासिल किया, तूने इल्म कितना हासिल किया और उस पर कितना अमल किया। यहाँ पर इबरत का मुकाम मेरे लिए भी है, इबरत का मुकाम आपके लिए भी है। वो क्या है, देखिए कि सबसे पहले मैंने देखा है कुछ लोगों को जानबूझकर वो इज्तिमा में नहीं आया, पता है आपको कितने लोगों को पता है कि बात लोग वॉन्टेडली उनके पास टाइम होता है, उनके पास वक्त होता है, फ्री नहीं होते, फिर फोन पे व्हाट्सएप पे जो है चैटिंग करते बैठेंगे या फेसबुक पे चैटिंग करते बैठेंगे या ट्विटर पे टाइम पास करते बैठेंगे, लेकिन उनके पास वक्त होता है फिर भी वो मस्जिद में नहीं आते, बयान नहीं सुनते, कोई इल्मी किताब नहीं पढ़ते। बच्चे क्या है, मैं आपको बताता हूँ। मैंने पूछा कि भैया क्यों करते हैं सब, तो बोले भाई देखिए हजरत, अगर हम वो पढ़ेंगे तो उस पर अमल करना जरूरी है, लिहाजा वो पढ़ो ही मत, लिहाजा जो है ना आओ ही मत, इज्तम में जब रहेंगे तो हमें दिन की बातें पता नहीं चलेगी, तो उससे कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा। हम अल्लाह की बातें में कहेंगे अल्लाह हमें इल्म हासिल ही नहीं किया। माजल्ला से लोगों का जहन बना हुआ, मुझे पता है ये जहन, जब मैं बात करता हूँ तो ऐसी बात होती है। तो यहाँ पर अल्लाह ये नहीं पूछेगा बंदे तूने अमल किया या नहीं किया, अल्लाह ये पूछेगा बंदे तूने कितना इल्म हासिल किया। पहले क्या सवाल होगा, हासिल किया। इसलिए तो प्यारे अल्लाह ने फरमाया इल्म दीन का सीखना हर मुसलमान मर्द औरत पर क्या है, फर्ज है, हर मुसलमान पर फर्ज है। तो यहाँ पर अल्लाह और उसके रसूल ने तो इल्म सीखना फर्ज बनाया, तो हम क्या कर रहे हैं, समझ रहे हैं अपने आप को धोखा दे रहे हैं कि अगर इल्म नहीं सीखेंगे तो अमल की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर इल्म सीखना भी हम पर क्या है, फर्ज है। तो मैं आपको ये दावा देता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह ये समर का मौका है ना, तो तकरीबन लोग जो स्कूल या कॉलेज वगैरह में पढ़ते हैं, तो आपसे मुझे आम दावत है और ये मेरे प्रमोशन के लिए या कोई दुनियावी फायदे के लिए अल्लाह की कसम खुदा की कसम खाकर कह रहा हूँ, मैं यहाँ मस्जिद में ठहरा हूँ, उससे ना इसे 1-5 पैसे का भी मुझे फायदा होने वाला नहीं है और 5 पैसे का मुझे नुकसान होने वाला नहीं है। क्यों, क्योंकि मैं यहाँ पर जो आ रहा हूँ सिर्फ दीन के लिए, आप समझे मुझे अल्लाह ने जो इल्म दिया मैं उसे बांटूं, कि मैं जो गूंगा सर शैतान ना बनूं कि जो इल्म रखकर छुपा कर बैठे। तो मेरा यही मकसद है कि मैं आपको इल्म दीन सिखाऊं। तो यहाँ पर ये हमारे जो अल्हम्दुलिल्लाह करीबी में तौहीद सेंटर हैदराबाद यहाँ पर जो कायम है संतोष नगर तौहीदी हॉस्पिटल के पीछे, तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दिनों के बाद समर कैंप शुरू होने वाले हैं, यानी स्कूल के लिए कॉलेज के लिए जो भी बच्चे हैं मॉर्निंग आफ्टरनून इवनिंग के बैचेस वगैरह रहेंगे, आप जरूर मत वहाँ पर आए,
अपने बेटे वगैरह को किसी को भी वहां पर ले जाए और वहां पर देखिए जो भी आप वहां पर जाए बात कीजिए कि आपको क्या सीखना है, नमाज सीखनी है, वजू सीखना है, रोजा रखने का तरीका सीखना है, या कुरान पढ़ना सीखना है, या आपको उर्दू सीखना है, जो आप सीखना चाह रहे हैं इल्म दीन के ताल्लुक से, आप जरूर पर जरूर आकर वहां पर आप पढ़िए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको जरूर पर जरूर उसका फायदा होगा। और आखिरी बात जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने आखिरी सवाल में ये बात है कि तुमने इल्म कितना सीखा और तुमने कितना अमल किया, तो इस पे इबरत की बात नहीं है, मेरे लिए इबरत है और तमाम के लिए इबरत है। आपने यहाँ पर बैठा आधा घंटा या जितना भी वक्त आपने दिया इसमें आपने कई बातें सीखी है ना, तो यहाँ पर कयामत के दिन सवाल होगा, कंधे तूने इल्म तो सीखा, अमल कितना किया, तूने कुरान की आयतें सुनी, तूने हजरत ईसा अलैहि सलाम का वाक्या सुना, तूने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनी, तूने कितना अमल किया। तो हम पर यह जरूरी है कि हम आलिम जब बन रहे हैं हम जो कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं हद तक इंसान की कोशिश करता हूँ जो मैं बात कहूँ उस पर अमल करूँ, तो आप ये बात देखें जो आपने इल्म हासिल किया क्या हम उस बात पर अमल कर रहे हैं ये नहीं करेंगे। अगर हम ये चार सवाल के जवाब देंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारा बेड़ा पार होगा, वरना हमें बहुत ज्यादा नुकसान होगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि जो कुछ हमने यहाँ पर कहा जो भी गलती और भूल हो चुकी या अल्लाह हमें माफ करना, और या अल्लाह अज़्ज़ा वजल हम सबको दीन पर दीन सीखने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह इखलास के साथ बगैर तकब्बुर के बगैर रियाकारी के या अल्लाह दीन का काम करने और इल्म दीन सीखने की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह माल और दौलत की मोहब्बत दुनिया की मोहब्बत हमारे दिलों से दूर फरमा, या अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें मोहताजी से महफूज रख, और या अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें दुनिया और अता फरमा जितनी हम दुनिया में जिंदगी गुजार सके, हमें हद से ज्यादा माल ना अता फरमा और हमें या अल्लाह अज़्ज़ा वजल हलाकत में ना माल के जरिए हलाकत में ना डाल, हमारे लिए या अल्लाह अज़्ज़ा वजल दुनिया और आखिरत में खैर का मामला फरमा। ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام عليكم ورحمه الله